हेलो दोस्तों, इस सैमसंग के माइक्रोवेव में कस्टमर ने दो प्रॉब्लम बताई है। एक तो ये गर्म नहीं करता, दूसरा इसमें से करंट लगता है। ये चेक करते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। सबसे पहले हम इसका मैग्नेट्रॉन चेक करेंगे। इसका मैग्नेट्रॉन की कंटिन्यूटी सही है, बीप आ रही है। फिजिकली इसको चेक करने से पता चलता है कि इसका एंटीना ख़राब हो चुका है, जो कि ब्लास्ट हो चुका है। ये मई का शीट भी ख़राब हो गई है, ये देखने से ही पता चल रहा है। और इसका हाई वोल्टेज ट्रांसफार्मर सही है। इसका मैग्नेट्रॉन चेंज कर दिया, मैग्नेट्रॉन चेंज करने के बाद ये सही हो गया। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।